नमस्कार दोस्तों, आज के हमारे नए वीडियो में तो ये है आईटेल A25 प्रो का फ़ोन है जो चार्जिंग नहीं हो रहा है। तो आपको दिखा देते हैं। ये चार्जिंग लगा दिए, कोई रिस्पॉन्स नहीं है, देख सकते हैं कोई रिस्पॉन्स नहीं है। सॉरी। तो चलिए इसको बनाते हैं। अब इसको ये सबको डिसेंबल करके अब हटाते हैं। और ये रहा हमारा चार्जिंग पिन। तो पहले क्या करते हैं, कैमरा को निकाल देते हैं। कैमरा भी हट गया। अब चलते हैं इसको निकालने, चार्जिंग पिन को। चार्जिंग पिन निकालते हैं। इसके लिए ये हमारा पीसीबी स्टैंड नहीं, आज पीसीबी स्टैंड से नहीं निकालेंगे, आज इसको वैसे ऐसे ही निकालते हैं। आज जिसको देखिएगा इसको हम आज ऐसे ही निकालेंगे। ये हो गया हमारा JYD का पेस्ट है। ये पेस्ट उसका कंडीशन भी दिखा देते हैं आपको चार्जिंग पिन का। देख लीजिए इसका कंडीशन क्या हो चुका है। चलिए निकालते हैं। ये भी गर्म हो चुका है, देखिए अभी निकलने लायक हो चुका है। अब इसको साफ कर लेते हैं। ये देखिए, अब इसको चलिए साफ। एक बार पहले इसको पेट्रोल से इसको एक बार साफ कर लेते हैं। ये पेट्रोल है, पेट्रोल लिए देखिए। अब थोड़ा लाइट भी आ गया, चमक गया, ये क्लियर हो गया। अब देखिए एकदम पूरा साफ हो चुका है। अब इसको चलते हैं, ये वाला रिलाइफ का BGA फ्लैग पेस्ट है ये। इसको RL429 वाला अब ये पेस्ट लगाते हैं। ये सब पेस्ट रहता है कि बढ़िया पेस्ट है ये सब। JYD का हो गया, रिलाइफ का हो गया, ये सब पेस्ट होता है, बढ़िया रहता है। इससे काम करने में भी मज़ा आता है। देख सकते हैं कैमरा में साफ हो चुका है। अब इसको जितना भी ये शोल्डर है इसको पेस्ट लगाते हैं। पहले ये पेस्ट लगा दिए। अब इसके बाद पेस्ट लगा के ये जो लॉक है इसको सील्ड कर देते हैं। ये जो लॉक है इसका, अब इसे सील्ड कर देते हैं। पहले पेस्ट लगाएंगे। पेस्ट लग गया। अब इसको रांगा लेके, ये रांगा से बस अब ये लॉक हो गया। अभी ये छोड़ेगा नहीं, अभी जल्दी ख़राब नहीं होगा। ये भी हो गया पूरा कंप्लीट। अब यहाँ भी थोड़ा अब यहाँ भी लगा देते हैं। अब चलिए इसको लगाते हैं। जैसे निकाले थे सेम इसको वैसे ही अब लगाना भी पड़ेगा। देख लीजिए बढ़िया से लग चुका है, सब बढ़िया से बैठ गया इसका। अब चलते हैं, इसे पैक करके आपको दिखाते हैं। चलिए फ्रेंड, सब कुछ रेडी है। नट लगा दिए, बैटरी लगा दिए।
अब इसमें चार्जिंग पिन लगा के आपको दिखाते हैं कि ये कितना ले रहा है। चलिए, ये रहा मोबाइल, ये चार्जिंग ये लगा दिए। अब देखिए उसमें भी ब्लिंक करने लगा मशीन में, और मोबाइल में भी आ गया। देख सकते कहाँ गया ये। इसको दाबना पड़ेगा। देखिए ये आ चुका है और चार्ज भी हो रहा है मेरा से। अभी बढ़िया से चार्ज भी हो रहा है। अब देख सकते हैं 1% होते ही इसमें एम्पियर भी बढ़ गया। ये जो 6 नंबर वाला है इसका 5 वोल्ट 1.1 एम्पियर ये ब्लिंक कर रहा है, और ये 1 एम्पियर भी उठा रहा है। मतलब ये बढ़िया से चार्ज हो रहा है। देखिए आपको बढ़िया से डबल टिपा जा रहा है। ये देखिए बढ़िया चार्ज हो रहा है। अब इसको चार्ज होने देते हैं। और हमारा वीडियो से कुछ भी अगर मदद सीखने को मिला हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा, और ऐसे ही वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें प्लीज़, और सपोर्ट करें प्लीज़ हमें। देख लीजिए आईटेल का ये फ़ोन है, आईटेल A25 प्रो। अब रेडी है। अब चलिए इसको अब बंद करते हैं। अब अगले ब्लॉग में मिलेंगे आपसे। धन्यवाद। गुड नाइट।